मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज एक नई रेमेडी, एक ऐसी रेमेडी जिसका आपको इंतज़ार था। मैंने हेयर स्ट्रेटनर बता दिया कि आप कर लें, लेकिन कुछ लोग कहते हैं इंग्रेडिएंट्स नहीं मिलते। आप इजी टिप बताएं, सुहागा कहाँ से लेंगे? तो आज की जो रेमेडी है इसका नाम है हेयर बोटॉक्स। बोटॉक्स का मतलब ये होता है कि वो बाल स्ट्रेट ही रहें, स्ट्रेट ही हो जाए। और इस रेमेडी की अच्छी बात यह है कि हर एज में हर कोई जाने से पहले, कहीं अगर आप जाना चाह रहे हैं तो उससे 2 घंटे पहले आप जो ये इसका स्प्रे करें और डेली करें तो आपके बाल जो हैं वो जो है ना स्ट्रेट हो जाएंगे। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट, कोई नुकसान नहीं है। और दूसरी बात, सारी चीज़ें आपके किचन से मौजूद हैं। मगर आपको दूध लेना है, इसमें खुला दूध आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि हमें इसमें कच्चा दूध इस्तेमाल करना है, बग़ैर उबला हुआ। बग़ैर उबला हुआ, अगर ठहर जाएं कोई मसला नहीं, बग़ैर उबला हुआ दूध नहीं है तो उबला हुआ ही इस्तेमाल कर लें, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि बग़ैर उबला हुआ दूध इसमें इस्तेमाल हो। नहीं तो उबला हुआ दूध भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पैकेट का दूध भी इस्तेमाल हो सकता है। ठीक है। दूसरी चीज़ जो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे वो है लाइम। इससे वैसे दूध फट जाता है, इसीलिए मैंने कहा था कच्चा दूध। ठीक है। आधा नींबू मैंने इसमें निचोड़ा। तीसरी चीज़ जो मैं इसमें इस्तेमाल करूँगी वो है शहद। ठीक है। इसमें मैं शहद डालूँगी। शहद में डालूँगी तकरीबन 1 बड़ा चम्मच भरकर। ठीक है। उसके बाद इसको मैं बंद कर दूँगी, थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसको मैं स्प्रे बॉटल में डालूँगी। आपका हेयर बोटॉक्स सीरम तैयार हो गया। कितना आसान है। ठीक है। आप कोई स्प्रे बॉटल लीजिएगा। स्प्रे बॉटल में जो आपने हेयर बोटॉक्स सीरम तैयार किया है इसको मिक्स कर लीजिएगा। सही है। उसके बाद इसका स्प्रे करने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ। इससे आपके बालों में जो एक्स्ट्रा ऑयल आता है वो भी कंट्रोल होगा। आपके बाल जो स्ट्रेट हो जाएंगे और इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे कीजिएगा, मुझे भी बताइएगा। तो मैं इसके एप्लीकेशन आपको बता दें। मैं आपको इसको अप्लाई करने का तरीका बताऊंगी। कुछ लोग ये कहेंगे कि दूध है, शहद है, तो नींबू है तो इसकी स्मेल आएगी, तो स्मेल नहीं पसंद है तो आप इसमें कोई भी एसेंशियल ऑयल जैसे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल, टी ट्री एसेंशियल ऑयल या लेवेंडर एसेंशियल ऑयल, इट्स अप टू यू। करना चाहें कर सकते हैं, मगर उसकी ज़रूरत नहीं है। ये आपका जो है स्प्रे जो है तैयार हो गया हेयर बोटॉक्स। इसको लगाने का तरीका ये है कि बाल जो है आपने धो लिए। धोने के बाद ये देखिए मैं स्प्रे कर रही हूँ। मेरी जो मॉडल है नादिया, बच्ची जो मेरी है, ये इसके बाल बहुत अच्छे हैं, हल्का सा फ्रिज है। ठीक है। ये देखिए ये तरीका है। या दूसरा तरीका ये है कि आप पार्टीशन करके इसको लगाते रहें। ठीक है। अब मैंने जितना बनाया ना, मुझे पूरा इस पर अप्लाई करना है, पूरा पूरा। और माशाल्लाह इसके बाल हैं भी लंबे। आप इसको लगाते जाएं और बाल जो हैं उसको आपने स्ट्रेट करना है। सही है। ये देखिए इसके बालों का फ्रिज एक दफ़ा मैंने किया, अब दोबारा करूँगी। अब आप देखिए मैं दोबारा करूँगी और स्प्रे ही करना है। सही है। खोल खोल के आप स्प्रे करते जाएं ताकि अंदर से भी फ्रिज निकले। और आपने उसके साथ साथ आपने, आप ये नहीं समझिएगा कि जैसे बाल सुलझ जाए, मतलब कि जैसे ही बाल आपके वो हो जाएंगे, मतलब कि आपके बाल ड्राई होंगे तो आपके बाल जो है दोबारा फ्रीज हो जाएंगे। बिल्कुल भी नहीं होंगे इससे। ये बिल्कुल इस सीरम का नाम ही हेयर बोटॉक्स इसलिए रखा है कि ये काम ही करेगा आपके बालों को स्ट्रेट रखने में। जब तक आप वॉश नहीं करोगे आपके बाल स्ट्रेट रहेंगे, और आप इसको करते रहोगे तो आपके बाल जो हैं फिर इंशाल्लाह जो फ्रिज है वो ख़त्म हो जाएगा बालों से।
ठीक है, ये तरीका है, इसका करते रहना है, साथ में कॉम्ब करते रहना है। ये देखिए माशाल्लाह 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 इसके बाल घने भी हैं। ठीक है, और आप देख रहे हैं करते करते ऐसा नहीं कि इसको सूखने के बाद ये स्ट्रेट नहीं रहेंगे, सूखने के बाद भी ये स्ट्रेट रहेंगे। और अंदर के बालों तक भी अगर करना है आप इस तरह करके खोल खोल के अपने बालों को जो है इस पे इसका स्प्रे कर सकते हैं। आपने ये पूरी 50 ml की जो हमने बनाया है ये एक टाइम यूज़ करना है और इस तरह स्प्रे करते करते करना है। टिप है आपको आयरन से निजात दिलाने में, आपके बालों को अच्छा रखने में आपकी मदद करेगी। इसीलिए इस रेमेडी का नाम है हेयर बोटॉक्स सिरम। घर में आपने खुद बनाना है। ठीक है, इस रेमेडी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ, मगर जाने से पहले एक काम कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।